दोस्तों, इससे पहले कि बहुत सी जड़ी बूटियां विलुप्त हो जाएं, और बहुत सी जड़ी बूटियां विलुप्त के कगार पे हैं ही हैं, जैसा कि आप जानते हैं। और उनमें से ही एक ये पौधा है, बहुत आसानी से मिलने वाला, जिसे घनेरी कहते हैं। इसके बीज राईनुमा होते हैं, इसके फूल बैंगनी और पीले रंग के होते हैं और 12 मास लगभग ये पौधा खिलता है। बहुत ही सुंदर होता है देखने में। लोग इसे बाड़े के रूप में ज़्यादातर लगाते हैं और आप भी इसे बाड़े में ही ज़्यादातर देखेंगे, लेकिन इसे जंगली झाड़ी समझा जाता है, जबकि ये एक बहुत ही उत्तम वनस्पति है। इसके बहुत सारे लाभ हैं, बहुत सारे उपयोग हैं। आज के वीडियो में लास्ट तक बने रहें। इसके उपयोग, फ़ायदे और पहचान आप वीडियो से कर ही लेंगे। मैंने पहले भी वीडियो बनाया हुआ है। तो जैसा कि मैं हर बार गुजारिश करता हूँ कि नॉलेज फॉर हेल्थ एंड हर्ब्स के लिए यूट्यूब साजिद हसन हेल्थ चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें और रेगुलर अपडेट्स के लिए बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। वीडियो पसंद आने पर इसे अपनों में ज़रूर शेयर करें, ये भी गुजारिश है। और आप मुझे और भी सोशल साइट पर #साजिद हसन 743 लगाकर ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर भी ये वीडियो उपलब्ध है। तो चलिए पेशेंस के साथ लास्ट तक बने रहें, शुरू करते हैं। यदि किसी व्यक्ति को सर्दी, जुकाम, खांसी की समस्या हो गई हो और ये वायरल इन्फेक्शन या मौसम बदलने पर होता ही है, तो इसके इस्तेमाल से उसको ठीक किया जा सकता है। इसके लिए घनेरी के पत्तों का काढ़ा बनाकर या चाय बनाकर सेवन कर सकते हैं। ऐसा करने से सर्दी, खांसी और सिर दर्द की समस्या दूर होती है। शरीर पर जख्म हो गया हो और जल्दी ठीक नहीं हो रहा है, तो इस जख्म पर घनेरी के पत्तों का लेप लगाने से घाव जल्दी भरकर ठीक हो जाता है। सर में अचानक होने वाले दर्द, जिसे माइग्रेन कहा जाता है, इस दर्द को दूर करने में घनेरी बहुत असरकारक जड़ी बूटी है। इसके लिए पत्तों को तोड़कर मसलकर सूंघने भर से ही सिर दर्द की समस्या या माइग्रेन दूर हो जाता है। मच्छरों को भगाने के लिए आप घनेरी के पत्तों का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके पत्तों का इस्तेमाल करने के लिए आपके इसके सूखे पत्तों को घर में जलाएं। ऐसा करने से मच्छर बहुत जल्दी भाग जाएंगे। यदि किसी को मलेरिया बुखार अधिक दिनों तक बना हुआ है और ठीक नहीं हो रहा हो, या लकवा की शिकायत से परेशान है, तो उसमें घनेरी के फूल, फल और पत्तों का काढ़ा बनाकर सेवन कराया जाता है। ऐसा करने से बहुत जल्दी लाभ होता है। जोड़ों में दर्द से परेशान हैं तो भी यह लाभकारी है। इसके लिए इस घनेरी के पत्तों का काढ़ा बनाकर पीने से, गर्म काढ़ा से सिकाई करने से भी राहत मिलती है। यदि किसी के दांत में दर्द हो रहा हो, तो घनेरी के जड़ों का काढ़ा बनाकर इसे कुल्ला करने से दांत दर्द गायब हो जाता है। जैसा कि सर्दी के दिन चल रहे हैं, तो इसमें सप्ताह में एक बार आप पूरे परिवार के साथ इसका काढ़ा, फूल पत्तियों को मिलाकर उसका काढ़ा बनाएं और सेवन करें, तो आप फ्लू से बचे रहेंगे।